लगा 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 लगा। गोभी घुस गई डिजायर वाले की, गोभी घुस गई। बोलो ओ लग गया लग गया, घुस गई गोभी। ओ भाई पड़ गया डेंट, पड़ गया डेंट। वो भाई जो गोभी खोदने वालों बात ऐसी घर के जैसी। तो आप देख रहे हैं आपका पास चैनल किया मोटो ब्लॉग्स। तो अभी जा रहे हैं इवनिंग राइड पे, तो थोड़ी मस्ती करने। तो लेट्स सी क्या देखने को मिलता है। क्या था अभी गोभी खुद जाती है। बच्चे से सेलिब्रेशन छीनती हुई लड़की। बच्चे से आज का थंबनेल। अजीब आदमी सब है, कोई हटता नहीं है यार उनसे। भाई साहब ऐसे गलियां क्यों बनती है? किसका बच्चा यार, रास्ता से हटाओ। तो अभी जा रहे हैं अपने एक दोस्त को उठाने रेलवे कॉलोनी में, उसके बाद जाएंगे लस्सी पीने। भाई यार चिल्लर पे जिंदगी बीत रही है। चिल्लर लेके आए, पॉकेट में नोट नहीं है, एक भी नोट नहीं है। यूट्यूब से पैसा नहीं आ रहा है। जल्दी जल्दी वीडियोस देखो यार, सब्सक्राइब करो, मोनेटाइजेशन ऑन होगा तब ना पैसा मिलेगा, तब ना तेरा भाई पार्टी करेगा। हाँ पहुँच गए। देखो यही होता है वन वे वाला ट्रैफिक में। सॉरी, एक रोड पे टू वे। हाँ कोई रूल नहीं है यहाँ, कोई रूल नहीं है। कोई भी किधर से भी कोई भी खोद देगा। कोई भी खुद जाएगी। ओ भाई फंस गया। पहुँच गए। कुत्ता रे पहुंच गए। क्या यार आज कुत्ता से क्या दुश्मनी है? बोल रहे हैं तुमको कुछ। भाई साहब डायरोस तो क्या हाल है भाइयों के? अभी जा रहे हैं ब्लॉग बना रहे, तो देखते हैं कहाँ क्या देखने को मिलता है। आवाज अच्छा है लेकिन लाइक इट। पैसा नहीं है बाबा, तुम खिला रहा है। नहीं ये तो फ्री में क्योंकि हम लोग गुपचुप काट के लाना है। गुपचुप मतलब पानी पूरी। कहाँ जाएगा? आज तो एकदम सीधा दुकान के बाहर ले जाके रोकेंगे। अबे कौन सा मिले? आगे वाला मिले नहीं, छोटा वाला।
इससे मूड बनेगा भाई इससे मूड बनेगा। और ये अपना भाई इधर पीते हुए लस्सी। भाई रिव्यू बता। रिव्यू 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 चाहिए। रिव्यू ये है कि हम लस्सी पीते नहीं हैं। चल और फोन गर्मी में आया नहीं बेटा, टाइम अभी गर्मी आया ना। बस सही होगा। बाबू आज तो भाइयों लस्सी पी लिया है और देख सकते हैं लस्सी। तो यहाँ पे लस्सी का रेट है 30 रुपीज़ पर गिलास केसरिया लस्सी का। और अब जाते हैं घर। घर नहीं जा रहे, अभी और घूमेंगे। So friends, ending this vlog here. Hope you guys like this video. If you like this video, do like, share, subscribe and follow me on Instagram. Link given in the description. यहाँ तक आएंगे तो फॉलो कर दो। हाँ, ताकि मेरे धन्यों को और फॉलोअर्स चाहिए।